পাকা পাকা এখন খুব সুন্দর সুগন্ধ ওই দিক দিয়ে হাওয়া আসছে। আমরা বুঝতে পারছি যে সেখানে খুব সুন্দর তাল হচ্ছে। অতএব আপনি বলদেব প্রভু যদি আমাদেরকে সাহায্য করেন তাহলে আমরা কিছু ফল খেতে পারি। আপনার মহাবলশালী সেই বনেতে একটা ধেনুকাসুর বলে একটা গাধা আছে, সে কংসে চর হচ্ছে। সে যতগুলি দুষ্ট লোকগুলি দুষ্ট অসুরগুলিকে তার মিত্র বানিয়ে আর মহা উৎপাত করে, বড়া উৎপাত করতা হয় ইয়ে। তো ইয়ে কংস কা মিত্র হ্যা আর ইস বন কা জিতনা ফল হো কংস কে রাজ দরবার মে যাতা হ্যা আর কংস জিতনে অসুর হে ও লোক খাতে হ্যাঁ। ইসমে ব্রজবাসী কই ভি প্রবেশ নাই কর সকতা, এতে কোনো ব্রজবাসী প্রবেশ করতে পারে না আর এই ফল খেতে পারে না। অতএব আপনি যদি ওই ধনুকাসুরকে বধ করতে পারেন তাহলে আমরা খেতে পারি। তখন কৃষ্ণচন্দ্র তাহাদেরকে আর বলদেব নিয়ে এইখানেতে আসেন। বলদেব প্রভু দেখে এক তাল গাছকে ধরেছেন আর জোর থেকে হিলিয়ে দিয়েছেন, নড়ে দিয়েছেন নিচে থেকে, অত বলবান ছিলেন। নড় দেওয়ার পরে টপ টপ করে ফল পড়তে লাগলো, ফল পড়তে লাগলো। তখন ধপ ধপ করে শব্দ হয়েছে, তব শব্দ হুয়া ধপ ধপ করকে ধনকাসুর কো পতা চলা যে সে কই বন মে আয়া হ্যা আর ইয়ে ফল কো তোড় রহা হ্যা, ফলটাকে কেউ পাড়ছে। তখন সেখানে থেকে তার শব্দ করতে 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 আর সেখান থেকে দৌড়িয়েছে, আর তাহার স্ত্রী আর তাহার বন্ধু বর্গ যত ছিল সব আশ্রী ছেলে মেয়ে সব সব দৌড়িয়েছে তাহার তার পিছনে পিছনে, উনকে পিছে পিছে দৌড়ে আর ইহা তক আয়ে। কৃষ্ণ বলদেবজি কো দেখ করকে আর আপনে পিছলে পায়ের সে উনকো মারনা আরম্ভ কিয়া। ও দোলত্তি পিছে সে চালাতে হ্যাঁ, সামনে সে নেই চলতে, ইয়ে গধা হ্যাঁ। গধে মূর্খ হতে হ্যাঁ, অর্থাৎ যে লোক মূর্খ হ্যাঁ ও গধে হ্যাঁ। যতগুলি লোক মূর্খ তারা হচ্ছে গাধা। মূর্খতা কি? ভগবানকে মানে না ভক্তগণকে মানে না। আমি চেতন আত্মা ভগবানের নিত্য দাস এইটা মানে না। মে ভগবান কা দাস হুঁ, ভগবান কি সেবা করনি চাইয়ে, ইয়ে উনকে জিনকে দিমাগ মে নেই হ্যায়। এসে দো টাং বালে মনুষ্য ভি ও গধে হি, আচ্ছা বুড়া কাজ ইনকো জ্ঞান নেই। ও গধে আকর কে আর বলদেব প্রভুজি কো পিছে সে মারা। ইসকে বাদ মে আর ভি সব আ গয়ে। বলদেব জি প্রভুজি নে উসকে দোনো পিছলে পায়ের কো পকড় লিয়া, পিছলে টাং কাকে ধরে তিনি ধরে নিলেন আর ঘুরিয়ে দিলেন। ঘুরিয়ে নিয়ে একটা তাল গাছের উপর তাকে মেরে ফেলে, তালকে উপর মে পেড়কে উপর মে উসকো পটক দিয়া। পটকনে সে ও পেড় গির গিয়া, ইতনা লম্বা চড়া ও গধা থা। গির জানে সে উসকে পাশ মে যে থা ও গির গিয়া, তিসরা গির গিয়া, চৌথা গির গিয়া। ইস তরহ সে অধিকাংশ জিতনে পেড় থে ও সব গির গিয়া। ইস তরহ সে ধনুকাসুর মারে জানে কে বাদ মে আর জিতনে থে ও সব লোক ভি উনকো মারনে কে লিয়ে আয়ে, সবকো পকড় পকড় করকে সব গধে একদম খুন উগলতে হুয়ে লিদ অর্থাৎ টট্টি পায়খানা পেশাব করকে আর রক্তো সে সজে হোকর কে চারো তরফ লে গিয়ে, ফল উদর মে গিরে হুয়ে হ্যায়, পেট গিরে হুয়ে হ্যায়, সাথ সাথ মে গধে ভি সব মারে। বড়া বিভৎস দৃশ্য উৎপন্ন হো গয়া। যদি কোই আদমি মর জাতা হ্যায় আর ঘর মে উসকা মরা হুয়া পড়া রহে তো কোই কুছ খায়েগা, ইসলিয়ে বচ্চো কো বড়ি ঘৃণা হো। ফল খানে কে লিয়ে তো আয়ে, ফল গিরা ভি হুয়া, লোভ ভি হ্যায়, কিন্তু ও দেখ করকে আর উহাঁ পর ঘৃণা আই আর ঘৃণা কে বজে সে উন লোগোনে খায়া নেই ছোড় দিয়া। অব ইয়ে বলদেব প্রভু জি নে কৃষ্ণ কেউ নেই মারা, বলদেব জি গুরু হ্যাঁ, গুরু জি কা কাম হ্যায় হৃদয় কো নির্মল করনা আর গধহ কো ভি দুরুস্ত করনা, ও গুরু জি করতে হ্যায়, ভগবান দুরুস্ত নেই করতে হ্যায়।
इसलिए गुरु जी हमारे अंदर में जो गधे बैठे हुए हैं, काम क्रोध लोभ मद मोह मात्सर्य, और सबसे अधिक गधा कापन है, भगवान के प्रति विमुख भाव। गुरु इस गधे रूपी अज्ञानता को दूर कर देता है। इसलिए कृष्णचंद्र जी पीछे जो कुछ करेंगे करेंगे, जब तक गुरु नहीं होगा, अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षु उन्मीलितं येन तस्मै श्री। अज्ञान ये गधा है। गुरु जी ज्ञान और प्रेम भक्ति का अंजन लगाकर जो उन्मुख जीव हैं, श्रद्धालु जीव हैं, अपना हिंदी बोलते पाचल तो माँ बोलते पाचल तो ठीक है। अब यहाँ के बंगाली भी हिंदू हो गए हैं और हिंदुस्तानी भी वहाँ पर बंगाली सभी लोग समझ रहे हैं कि ठीक है। तखन बलदेव प्रभु की करें, गुरु की करें, जीवे दुख भगवान जानिन्ना। जीवों को क्या दुख है और कैसे तिताप ग्रस्त हैं, भोग रहे हैं, ये भगवान को पता नहीं। क्यों? सच्चिदानंद सच्चिदानंदमय है और सब समय अपने आनंद में डूबे रहते हैं। आत्मा राम है। तो वो गधे हैं। तो बलदेव प्रभु जी इस अज्ञानता को दूर कर और भगवत भक्ति का संचार करते हैं, तब तब जीव भगवान का भजन करता है। इसलिए चलिए अभी हम लोग परिक्रमा करके भूतल में घुस जाएं और परिक्रमा करें, इसके बाद में बाकी रहेगा हरिकथा। ये साल बंद है, अभी इसको तराशी कहते हैं। अब भ्रम शब्द नाउ वीडियो कैमरा उठा रहा है। ऐसे ही कर लो, बूढ़ों से बच जाओ। बंगे दम पे लेसू चलता है, बड़ा कैसो खूब बैठो नहीं चलते। हां हां सब तुम्हें ले रहा हूं। रास्ता दिखाना, इसलिए भगवान ने ध्रुव की तपस्या स्थली। तो ये ध्रुव यहाँ पर आए, आ करके 6 महीना में भगवान को प्राप्त किया, जिसमें पहले महीना में अन्न इत्यादि छोड़ दिया, फल खाने लगे। हमारा वही करने सप्तम जी के दर्शन करना, एक शुद्ध मधुबन छिल और सुख ठाकुर सर कोनो पुरी छिल ना, जमुना निकटे छिलें। এইখানে তে যমুনাকে নিকটেতে সুন্দর পুরী নির্মাণ করে আর মধুপুরী তাহার নাম রাখে। মধুপুরী থেকে পরে তার নাম হলো মথুরা, এখনো ওই মথুরা, সবসময় মথুরা থাকে। দ্বাপরজি যেতে কৃষ্ণচন্দ্র এখানে আসেন, সখাবানের সঙ্গে এইখানেতে গুরু তার ইত্যাদি করছেন, বহু প্রকার লীলা ইত্যাদি করছেন। আবার ক্রেতা কলিকালেতে এখানে রাধারানীর প্রেমেতে বিভাবী কৃষ্ণচন্দ্রী গৌর হয়ে এইখানে এসেছিল, এখানকার লীলাগুলিকে স্মরণ করে ভাবছিলেন গৌর হয়ে নিত্যানন্দ প্রভু এখানে এসেছিল, অদ্বৈত আচার্য এসেছিল, এবং তখন থেকে প্রত্যেক বৈষ্ণব আচার্যই এখানে। শুধু আমাদের গৌরী বৈষ্ণব নয়, অন্য যত রকমের বৈষ্ণবগণ আছে, কি সাধারণ লোক এই পরিক্রমা করতে করতে সব প্রথমে মথুরাতে গোতেশ্বরকে প্রণাম করবে, আর প্রণাম করে তারপরে প্রথমেই এখানে আসবে, এখান থেকে তারপরে অন্য সমস্ত আলোচনা।
আমরা এই সমস্ত ভূমি এসেছি, এখানকার কথা আপনারা শুনেছেন, সংখ্যা থেকে আমি বর্ণন করেন। দাউদজিকে প্রণাম করে আমরা জন্ম ওইখানে, আমাদের একটা মঠ আছে ওইখানে বসে, কিছু সামান্য মহাপ্রভু কিছু প্রসাদ জলযোগ করে দিয়ে, তারপরে ধূল তপস্যা স্থলী দর্শন করে দিয়ে বাসে কেমন গৌ প্রণাম প্রভুজি लौट जाओ। अरे बच्चे को तो क्या भी नहीं कह देता, मारता पीटता भी है तो इसलिए वो वन में चढ़ाता है, और कमल नयन हरी वो ऐसे ही मिल जाते हैं। घर में जाओ पिताजी के पास में, फिर उनके पास में जाओगे तुमको गोदी में ले लेंगे, मैया के पास में चला जाना फिर तुमको गोदी में ले लूँ। ओ माना नहीं, हमको तो कमल नयन हरी चाहिए, मेरी मैया ने कह दिया। बहुत तरह से लुभाया, ठगाया, सब कुछ किया, किंतु जब नहीं माने तो ठीक, तब उनको मंत्र दे दिया। इसी मंत्र का जप करना, तपस्या में क्या तपस्या, साधारणों की तपस्या भक्तों की तपस्या में अंतर होता है। तपस्या माने वो मंत्र जपने लगे, पहले तो उच्च स्वर से धीरे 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 धीरे, अब ऐसा जब यहाँ कान में सुनाई पड़े, और धीरे धीरे शरीर की भी स्थिति सब छूट गई, तो वो मन ही के द्वारा और निजाप चलने लगा। पहले मैंने इस बच्चे ने बतलाया, पहले महीने में कुछ दिनों के अंतर में केवल कुछ सूखी हुई पत्तियों को खाते थे, ऐसे सात सात दिन अंतर में थोड़ा थोड़ा पत्ती ले लिया, पानी ले लिया। इसके बाद में दूसरे महीने में पत्तियों को छोड़ दे दिया, 15 दिन अंतर में वो केवल पानी पीते थे एक बार, थोड़ी देर के बाद में उसको भी छोड़ दिया, तीसरे महीने केवल हवा एक बार श्वास ले लिया, बस पूरा हो गया। चौथे में मैंने उसे भी छोड़ दिया, धीरे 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 समाधि लगने लग गई, संसार के जितने भी कामनाएं वासनाएं थे वो सब पूरी शांत हो गई, बस हरि कैसे मिले बस यही चिंता, और मंत्र जपने लगे। धीरे धीरे मंत्र भी अपना प्रकाश करने लगा भीतर में, धीरे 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 जैसे बीज, बीज से अंकुर, अंकुर से फिर धीरे धीरे दो पत्ते, फिर विशाल वृक्ष बन जाता है। ऐसे मंत्र भी पहले तत्वज्ञान इत्यादि कराएंगे, वासनाओं को दूर कर देंगे, फिर अपने को रूप दिखलाएंगे, फिर रूप से उनका जो गुण है उसमें प्रकाशित होगा, फिर गुण के बाद में उनकी लीलाएं और उनके परिकर सबका उसी में उसी मंत्र में दर्शन करा देगा।
इसलिए गोपाल मंत्र, कृष्ण मंत्र, गौर मंत्र साधारण अक्षर का समूह मत समझना, ये भगवत स्वरूप है। उसी में पहले ये सब चीज दूर हो जाएगी, तत्व ज्ञान अपने आप संबंध ज्ञान हो जाएगा, गुरु भी अपने आप मिल जाएंगे, नहीं चाहने पर भी जैसे नारद मिल गए मिल जाएंगे, और धीरे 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 भगवान का रूप पहले दिखाई पड़ेगा। प्रसाद पाके चले जाते राधे श्याम कहीं छोड़ दे आप ना मेले में गए प्रसाद मिल गया था प्रसाद Gokula, Krishna Janmastam. Sanatana Goswami's Bhajan Kushya, the place where all the devotees were going at the steps. That was where Yashoda gave birth to Yoga Maya, and also where Krishna was taken by Vasudev. This is the actual house of Nanda Maharaj, with the original pillars. Apparently there are 84 of these pillars here. Krishna called Bakasura. Mm-hmm.
Krishna stole the gopis' clothes here. This is one, the Kadamba tree. There's five different kinds of flowers. Where the twin Arjuna trees used to stand. प्राणांत हो जाता तो क्या हो जाता, भाग्य से हमारे भाग्य से बच गए और जसोदा जी पर बिगड़ गए और कृष्ण की कन्हैया को ले करके गोद में ले करके वहां से हटा करके अब हाथ में मक्खन मिश्र दिया, जितने में अब कन्हैया को रहा नहीं गया। तो उस समय बड़े जोर से पुकार करके रोने लगा कि कहीं मैया मुझे मेरे दुख से अपना शरीर न छोड़े। अब तो रोने लगा मैया, अब रही this is Brahmandakam. यहाँ पर आ जाते हैं और तरह तरह से खेल कूद करते हैं। कभी सब बच्चों ने मिलकर अभी से सर के बलदेव जी ने जाकर के मैया से कह दिया, कन्हैया मट्टी खाता है, आज मट्टी इसने खाई और हम सब ने देखा। यशोदा जी सुन करके जट यहाँ आ गई और कन्हैया को पूछा, तूने मट्टी खाई? नहीं, तो मैंने मट्टी नहीं खाई। ये सब बच्चे कह रहे हैं, मैया तो जानते तू घोड़ी खा रही है, तू कुछ समझती नहीं। ये जितने हैं गोप और गोपी यहाँ के जितने हैं सब लबार, लबार माने आज खेल में मैंने इनका सबको हरा दिया और हरा देने से ये लोग मन ही मन में भीतर हमारे प्रति उनकी ईर्ष्या है और इसलिए इन लोगों ने जाकर के तुमसे नालिश की। बलदेव झूठ बोलेगा कहाँ, ये भी उन लोगों ने इनको अपने तरफ में कर दिया, खिला पिला दिया और ये भी हमारे दिल के इसलिए इन्होंने भी ऐसा, उन्होंने ऐसे तो तेरा मुख खोलो तो देखें, कुछ आना कानी करने लगे। और तब यशोदा जी ने उनका मुख पकड़ लिया, मुख कर करके और ऐसा किया और जैसे ही उसमें झांका उसने अखिल विश्व ब्रह्मांड को, एक दो नहीं करोड़ों करोड़ों विश्व ब्रह्मांड उसने देखे, करोड़ों करोड़ों शंकर देखे, करोड़ों करोड़ों ब्रह्मा देखा, करोड़ों करोड़ों गर्भोदशाई और क्या क्या देख करके चकित हो गए। फिर आँख उन्होंने बंद कर दिया, मैं ये स्वप्न देख रही हूँ या क्या कर रही हूँ, कहीं उसको भूख लग गया या मुझे पिशाच लग गया, ना क्या हो गया, कोई दैवी कुछ माया हमको पकड़ लिया। फिर आँख खोला, आँख ये सब खोल करके तब देखा जब कुछ नहीं, कृष्ण ने देखा जो मैया को तो
ऐश्वर्य बुद्धि आएगी और हमको भगवान मानेंगे, पर साथ ही साथ योग माया को स्मरण किया और योग माया ने आकर उनको भी बुला दिया और कृष्ण को भी बुला दिया, फिर वह माँ और बेटी जैसे ऐसी ऐसी सब लीलाएँ करते हैं। यहाँ पर एक दिन खेल रहे हैं और खेलते खेलते समस्त बच्चे मिल गए एक तरफ में और ये अकेले हो गए, ताली बजाने लगा और हंसने लगे। उनके समझ में नहीं आया जैसे किस लिए ये हंस रहे हैं, कृष्ण जैसे हैं वैसे उनसे भी कम नहीं, इनसे कुछ दो अंगुल बड़े ही इनके सखा हैं। कृष्ण को पता नहीं चला जी क्या किस लिए हंस रहे हैं। उस समय में सीतामा इत्यादि आ गया, उसने बतलाया यशोदा तेरी मैया नहीं है और नंद तेरे बपैया नहीं है, तो न जाने कहाँ जन्मा कोई ठीक नहीं, किसके गर्भ में तुम जन्मा ये भी कोई ठीक नहीं, तुम किसका पुत्र है ये भी कोई ठीक नहीं। तेरी मैया ने लेकर और इमली पेड़ के खोदरे में गड्ढे में उसी के अंदर में गड्ढे में तुमको सुला गई और सुला करके छोड़ दिया, क्योंकि तुम्हारा पालन पोषण नहीं कर सकती थी। और नंद बाबा यहाँ स्नान करने के लिए आए और तुम क्यों क्यों करता हुआ रो रहा था, उस समय उन्होंने अपनी गोदी में उठा लिया और उठा करके और ले करके यशोदा जी को दे। देखो इसका प्रमाण भी है, यशोदा जी गोरी और नंद बाबा भी गोरे और तू बीच में काला कहाँ से आ गया, ये संभव नहीं। अंततम या तो माँ के ऊपर में होगा या पिता के ऊपर में होगा, दोनों में से कोई एक होना चाहिए। तो ये तो दोनों गोरे तो तुम कहाँ से सामला आ गया। बस सचमुच में कृष्ण देखा ये बात तो ऐसे ही कुछ मालूम पड़ती है। और जो सुधा भी बीच बीच में हमें कान मेटती हैं और हमको बांध देती हैं तो मालूम होता है जैसे ये मैया जथान तो नहीं, बस उनको बस रोने लगे, रोते रोते वो करते हुए घर पहुँचे। भैया ने देखा ये आज बड़ा लाला रो रहा है, बड़े प्यार से पुचकार करके उसको गोदी लेने जाए, उसी में जाए तो वो आज गोदी नहीं जा रहा, बहुत कहने भाग जा रहा है, इधर उधर रो रहा है, फिर मिट्टी में लौट गया, उठाने जाए उठे नहीं। अरे तू गोदी में भी नहीं आ रहा, तो मैं तो तेरा पुत्र नहीं हूँ, लड़का नहीं हूँ मैं तो, मेरा तो जन्म कहीं हुआ और किसी ने इमली के गड्ढे में रख दिया और तुम लोगों ने बस पाला पोसा, इसलिए मैं तुम्हारी गोदी में कैसे आऊँ, मैं तुमको किसने कह दिया। और तो वो जितने हैं बच्चे हैं वो सब कहते हैं दाऊ भैया भी हमको ऐसा ही समझाते हैं, अरे नहीं बेटा तुम हमारा बेटा है, हमारे कोख से तुमने जन्म लिया है, मैं शपथ पूर्वक कहती हूँ तुमसे जगत में हमारा कोई प्यारा नहीं है, मैं तुम्हारे सिर पर शपथ हाथ रख करके शपथ करती हूँ, यहाँ तक कि अपने घर के हमारे ठाकुर जी हैं सालग्राम शिला उनको स्पर्श करके मैं कहती हूँ तुम्हारा ही लड़का है, तुम दूसरे का लड़का है। फिर उनको मुझे मिल गया कुछ कार करके दिया और माता पिता माता जी की गोदी में चढ़ गए और फिर उनके आंसुओं को पूछा। ऐसे ही ये परब्रह्म गोकुल में ऐसी ऐसी सब, अभी हम लोग बहुत जल्दी से तुरंत वहाँ पर पहुँचना है, हमारे लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं, इसलिए चलिए अब स्नान स्नान सब हो गया है ना, अब चलिए गौ प्रमाण घाट की जय, नंद बाबा की जय, सुधा देवी की जय, श्री दाऊ भैया की जय, मानु कन्हैया जय, जय राधे Thank you.
Jai Nitai Gauranga, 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 J
नहीं है, निर्विशेष नहीं है, ये सब
नहीं है. भगवान हैज एवरी एट्रीब्यूट इन हिम. He is सर्वशक्तिमान. He is very powerful. Kindness. He is very kind and merciful. He has no attributes. He has no shift in any shastra, even not in Vedas, not in Srimad Bhagavat or Gita. तो हम उनके अंश हैं. भगवान यदि निराकार हैं तो उनका अंश नहीं हो सकता. और फिर अंश में अंश मिल जाएगा, यह बात सर्वथा गलत है. यदि कोई चीज ऐसा होता, रूप होता तो नाम तो मिल जाता, किंतु रूप ही नहीं है तो उसमें कौन चीज में मिलेगा. कि भगवान है नो से no attributes, then how one can dwell in Brahma and how he can be Brahma. Isliye, we are not Brahma, but we are the parts of Brahma. Hum log Brahma nahi hai, Brahma ke parts hai. Mama yuvanso, jiva loke, jiva bhuta sana. Hum Bhagwan ko bhul karke, ki jagat mein हम लोग समझा कि हम भोक्ता हैं, हम लोग भोग करने वाला है, हम पुरुष है, हम नारी है. किंतु क्या सब गलत बात. हम भगवान के सर्वेंट है. वी आर द सर्वेंट ऑफ गॉड. गॉड मीन्स कृष्ण. अभी उनको भूल करके हम इस संसार में माया में पड़े हुए हैं, किंतु उनके हम अंश हैं. भगवान सचिदानंद हैं, इसलिए जीव में भी वो पार्ट सचिदानंद का थोड़ा थोड़ा है. इसलिए जीव सुख खोज रहा है, किंतु कहीं उसे सुख नहीं मिलता इस जगत में. जब भगवान की सेवा पाएगा तभी उसको सुख हो सकता है. और यदि जीव ब्रह्म में लय हो गया तो कौन सुख भोग करेगा. उस समय सुख नाम की कोई चीज नहीं रहेगी. मान लिया कि हम मधु हैं. वी आर हनी. सपोज दैट वी आर हनी एंड देर आर सम एंट्स. मान लिया कि कोई मधु है और कोई सेपरेट में चींटी है. चींटी यदि मधु खाने के लिए गई और मधु हो गई उसमें लिपट करके, तो मधु का आनंद कैसा, मधु का मधुर स्वाद कैसा, उसको पता नहीं चलेगा. इफ यू बिकम हनी वी कैनॉट से हाउ टेस्ट फूड इज हनी. सो वी शुड नॉट हैव ब्रह्म. वी डोंट वांट टू बी ब्रह्म. टू वांट टू बी ब्रह्म इज अभिशाप. मैं ब्रह्म बन जाऊं ऐसा नहीं. भगवान की भक्ति करना चाहिए हमें. गीता में कहा जो सब लोग छोड़ करके स्वामी जी ने बताया अभी, सर्वधर्मान पुत्र जवाम एकम शरण. सर जी ज्ञान को, कर्म को, ज्ञान को, योग को सब छोड़ देंगे. कलयुग में आसन, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, ध्यान, धारणा, समाधि, योग, तपस्या, व्रत, होम, स्वाध्याय, जप, वेद पाठ, उसका कोई भी मूल्य नहीं है. इट हैज नो वैल्यू एट ऑल. लाइक जीरो साइफर. भक्ति एक अंक है. राम नाम को अंक है. सब साधन है सू. अंक गए पिछु हाथ नहीं. अंक रहे भगवत भक्ति इज वन. एंड योग तपस्या व्रत होम श्रद्धा संयम एवरीथिंग इज जीरो. यदि भक्ति है और उसके साथ में भगवान से योग युक्त हो
1+1=2 तो हम ब्रह्म में मिल जाएंगे और ब्रह्म हो जाएंगे, एक रह जाएगा, ऐसा नहीं। वो तो ऐसे बतलाया गया है लीन का कहीं कहीं चिड़िया पेड़ में अपने घोंसले में लीन हो गए, यू अंडरस्टैंडिंगली। Similarly, जीव भगवान के लोक में जा करके उनकी सेवा को प्राप्त होता है, कभी ब्रह्म नहीं बन जाएगा। शंकराचार्य जी कहते हैं हज गोविंदम गोविंदम बज मूह मते, डोंट ट्राई टू गो इनसाइड ब्रह्मा एंड डोंट ट्राई टू बी ब्रह्मा, बट हज गोविंदम। भगवान की सेवा करो और कुछ भी कलयुग में मत करो। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर समर नर तरकार। कलयुग में केवल भगवान का नाम, भगवान की चिंता और यही सब भगवान की सेवा, ये करने से धीरे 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 हम लोग संसारी माया से मुक्त होकर के भगवान को प्राप्त हो जाएंगे। वो लोग बैकुंठ धाम में दाऊ जी जैसे अपने भैया की कन्हैया की सेवा करते हैं, जैसे ब्रजवासी लोग कृष्ण की सेवा करते हैं, ऐसे परम आनंदमय सेवा को हम प्राप्त होंगे। हमने बताया कि जब तक हम भगवान की भक्ति नहीं करेंगे तब तक सुख और शांति नहीं मिलेगा। माया ने हमें दंड दे करके इस संसार में कारागार में बंद रखा है। माया है प्रिजन डस्ट फॉर द फल दैट वी हैव फॉर गाइड कृष्णा, दे हैव गिवन अस इन प्रिजन, दिस इज प्रिजन। दुर्गा का ये दुर्ग है, हम उसमें दुख पा रहे हैं। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो मरेगा नहीं। जाता से ही ध्रुव मृत्यु ध्रुव जन्म मित्र से तस्मात बंधारी आपने नसोजम भारत। एक आदमी जरूर बूढ़ा होगा, दांत टूटेंगे, इसको छोड़ देगा इस जगत को। इस जगत में हमारी पकौती नहीं है, कोई चिरस्थायी व्यवस्था नहीं है, हमें छोड़ करके जरूर जाना पड़ेगा। कहाँ जाना पड़ेगा इसके लिए विचार करना चाहिए मुझको। जब इस चीज को जानना है तो दाऊ जी के चरण में जाओ। इफ यू वांट टू नो ऑल दिस थिंग एंड इफ यू वांट टू हैव हैप्पी एंड पीसफुल पीस ऑफ माइंड पीस ऑफ आत्मा देन यू हैव टू सरेंडर टू द लोटस फीट ऑफ बलदेव। जब तक बलदेव जी क्या है, अखंड गुरु तत्व है, ही हैज टोल्ड एल्फर्ट बलदेव इज ऑरिजिनल गुरु। ऑरिजिनल गुरु मीन्स अखंड गुरु तत्व। फ्रॉम देयर फ्रॉम हियर गुरु तत्व कम्स आउट। बलदेव प्रभु जी अखंड गुरु तत्व है। जब तक केवल बलदेव जी के चरणों में आश्रय नहीं लेगा तब तक उसका कल्याण नहीं है। बलदेव जी गुरु जी हैं। कैसे? कृष्ण लीला में उन्होंने सबसे पहले वेणुकासुर को मारा। इन कृष्ण पास टाइम दे किल्ड वेणुकासुर। वेणुकासुर इज फुलिश। वेणुकासुर गधा है। गधा मीन्स डंकी। डंकी किसको कहते हैं? फुल टॉल डंकी। वो इज हु आर इन शेप ऑफ मैन। Who have two legs and two hands. In shape, they are like men, but they are donkeys.
if they are not doing bhajan of Krishna. यदि भगवान का भजन नहीं करते हैं तो सभी लोग गधे और सुअर और पशु हैं। आहार निद्रा भय में थुनंच सामान्य में सब पशु भिन्नराणम धर्मो हि तेषां अधिको विशेषां धर्मे नहीं पशु भी समानम। यदि कोई भगवान का भजन नहीं करता है तो पशु है, वो टंकी है एंड गॉडेव प्लस दैट टंकी सो दैट इन नेक्स्ट नेक्स्ट बर्थ ही विल बी मैन एंड ही विल बी सर्वेंट ऑफ कृष्णा। इसलिए बलदेव जी हिरण्यकश्यप को मारते हैं जो अज्ञानता है। और भी एक समय बलदेव जी तीर्थ यात्रा करते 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 कुरुक्षेत्र में पहुंचे। वंस बलदेव बाई ट्रैवलिंग